तो जी मैं बना रही हूँ तंदूरी चिकन। इसके लिए हमें तंदूरी मसाला, ज़ीरा, सूखा धनिया, अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक हस्बे ज़रूरत, रेड चिली हस्बे ज़रूरत। आपने जितना स्पाइसी बनाना है इन सब मसालों को डाल के चिकन के अंदर हम लोग मैरिनेट कर लेंगे बहुत अच्छे तरीके से, ताकि आपके चिकन पे अच्छी तरह से मसाले लग जाएं। और अब इनको आप 5-6 घंटे के लिए फ्रिज में छोड़ दें मैरिनेट होने के लिए। जब ये मसाला बिल्कुल डन हो जाएगा, मैरिनेशन हो जाएगी मुकम्मल, तो फिर हम इसको निकालेंगे और इस तरह बटर पेपर रख कर इसको स्टीम देंगे मसालों में चिकन को। और जब ये स्टीम हो जाएगा, आपका चिकन गल जाएगा, उसके बाद आप जल्दी से बॉयल पोटैटो की वेजीज़ बनाएं, फ्राई करें और ये साथ में बहुत मज़े से चिकन फ्राई करें और इन्जॉय करें। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को